ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਗੁਰੂ ਦੀ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਜੈ ਲਖ ਦਾਤਾ ਪੀਰ ਦੀ, ਮੌਜ ਫਕੀਰ ਦੀ, ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਸੰਗਤ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਦਾਸ ਨੂੰ ਪੰਛੀਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਆ। ਪੰਛੀਆਂ ਦੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਘਰ ਬਣਾਏ ਨੇ और जिहदे विच सुखविंदर सिंह जस्सी जिन्हां ने यह छोटे छोटे घर बना के दिते ने, और सोनू मित्तल, अमृतपाल सिंह, गुरसेवक सिंह, मणि, शमशेर सिंह, कृष्णा, नैना जिन्हां ने यह बनाने दे विच सहयोग किया, अपनी नेक कमाई विच सेवा की आ। सो आप जी का बहुत बहुत धन्यवाद। परमात्मा तुहानूं हमेशा खुश रखे, चढ़दी कला विच रखे, हमेशा नाम दे नाल, सिमरन दे नाल, बंदगी नाल हमेशा तुहानूं जोड़ के रखे। और आप सारे संगतां दे चरनां 'च भी बेनती आ कि तुसीं भी अपने घरां दे छत्तां दे उत्ते पानी दे डोंगे भर के रखो, छोटे छोटे ऐ जे आलणे बना के रखो, ताकि असीं इन्हां बेजवान पंछियां नूं बचा सकीए, कुदरत दे श्रृंगार इन्हां पंछियां नूं बचा सकीए। सो दूजा घर के बाहर भी पानी के डोंगे भर के रखो, ताकि दरवेश पानी पीन, प्यासे ना रहन। अज का इंसान बड़ा दुखी आ, सो अपने सुख की खातिर वो तरह तरह उपाय करता पिया। सो मेरी यही आपके चरणों 'च बेनती आ कि जोशियां नूं, पंडितां नूं पैसे देने की लोड़ नहीं हैगी, अंधविश्वास पैन की लोड़ नहीं हैगी। तुसीं आप ही ये छोटे छोटे उपराले करया करो, और ताकि तुहाडे मन नूं शांति मिले, दिल नूं सकून मिले, क्योंकि दुखों तो बचिया नहीं जा सकता। जो तुसीं कर्म कीते आ, इहदा भुगतान तुहानूं करना ही पैना। हाँ, जे तुसीं नाम जपोगे, बंदगी करोगे, सिमरन करोगे, तो ये दुखों तो थोड़े थोड़े बड़े जो दुख ने छोटे छोटे हो जाओगे, पर भुगतान तुहानूं करना पैना। गुरु महाराज कहते सभी दुखों का एक उपाय, बोलो ओम नमः शिवाय, है ना। प्रभु का नाम ही, प्रभु की बंदगी, प्रभु की भगती ही तुहानूं दुखों तो बचा सकती है। सो आप भी इसी तरह छोटे छोटे उपाय करया करो, है ना, ताकि तुहाडे दिल नूं सुकून मिले, मन नूं शांति मिले। और मेरी आपकी चरणों बेनती है कि इस संसार की कमाई के नाल नाम सिमरन की कमाई भी जरूर इकट्ठी करते रहा। तुहाडे दुखों की दवाई सिमरन है, बंदगी है, भगती है। और आप जी का फिर तह दिलों बहुत बहुत शुकराना, जिन्हों ने दास नूं सेवा करने का मौका दिता, दास नूं इस सेवा दे विच सहयोग दिता है। वो बंदे नूं तार दे सेवा ते सिमरन